2009 में एक आदमी उस सुपरमार्केट में काम करते समय एक बड़े रेफ्रिजरेटर यूनिट के पीछे गिर गया। अब वह बुरी तरह फंस गया था, लेकिन उसकी मदद के लिए पुकारें कूलर के शोर में दब गई। दिन बीत गए और हफ्ते महीनों में बदल गए, लेकिन उसके ठिकाने का कोई सुराग नहीं मिला। 10 साल बाद ठेकेदारों ने अब बंद पड़े सुपरमार्केट में काम करना शुरू किया। जब उन्होंने रेफ्रिजरेटर यूनिट को हटाया तो उन्हें उस आदमी के अवशेष उसके पीछे फंसे हुए मिले।